नमस्कार, मैं डॉक्टर रविशंकर कुमार, एडवांस होम्योपैथी क्लिनिक पटना। आज हम आपको एक विशिष्ट मेडिसिन के बारे में बात करेंगे, जिसमें अगर आप सीढ़ी से ऊपर चढ़ते हैं और उस समय आपका दिल का धड़कन बढ़ जाता है, तो इसके मेडिसिन के बारे में चर्चा करेंगे। दिल का धड़कन बहुत सारे कारणों से बढ़ जाता है, परंतु एक खास लक्षण है जिसमें सीढ़ी से ऊपर चढ़ते समय ही दिल का धड़कन बढ़ता है। बहुत सारे लोग यह कंप्लेन करते हैं कि जब सीढ़ी से चढ़ता हूँ तभी ऐसा होता है। थोड़ी सी मेहनत से तेज धड़कन होने लगती है और ऐसे में निवेश हमारा 30 पोटेंसी की आपको 2 बूंद सुबह और शाम लेने से समस्या ठीक हो जाता है। धन्यवाद।